मध्य प्रदेश के कफसिरप मामले में मरने वाले बच्चों की संख्या हुई 21। छिंदवाड़ा में किडनी फेल होने से एक और बच्चे की मौत। छिंदवाड़ा कफसिरप केस में मध्य प्रदेश पुलिस ने आरोपी कंपनी के मालिक को किया गिरफ्तार। चेन्नई से आरोपी रंगनाथन की गिरफ्तारी। मध्य प्रदेश के खंडवा में बड़ी लापरवाही, प्रतिबंधित कफसिरप मरीजों तक पहुंचा। अब तक 183 बोतल जब्त की गई। कांग्रेस नेता राहुल गांधी छिंदवाड़ा जा सकते हैं। कफसिरप हादसे में पीड़ित परिवारों से मुलाकात कर सकते हैं राहुल। छिंदवाड़ा कफसिरप कांड में बड़ा खुलासा, प्रशासन ने 12 दिन तक बच्चों की मौत छुपाई। आरोपी कंपनी पहले भी थी बैन। छिंदवाड़ा कफसिरप कांड के बाद केंद्र सरकार का फैसला, दवा बनाने से पहले हर बैच की टेस्टिंग अनिवार्य है। कानपुर में स्कूटर ब्लास्ट का सीसीटीवी फुटेज आया सामने। धमाके के बाद भागती नजर आई महिला। पुलिस रात भर चला रही सर्च ऑपरेशन। यूपी के कानपुर में सड़क किनारे खड़े 2 स्कूटी में जोरदार धमाके से हड़कंप, 8 लोग बुरी तरह से झुलसे। कानपुर ब्लास्ट केस में एनआईए की एंट्री, जांच की बागडोर संभाल सकती है एनआईए के अधिकारी। यूपी एटीएस के संपर्क में। पुणे में एटीएस की बड़ी कार्रवाई, कई ठिकानों पर एक साथ छापेमारी। सूत्रों के मुताबिक कई लोगों को हिरासत में लिया गया, जांच जारी। चुनाव आयोग ने सभी राजनीतिक दलों को एआई वाले वीडियो के इस्तेमाल को लेकर दी नसीहत। कहा आचार संहिता की गाइडलाइन को जरूर फॉलो करें। यूपी के बरेली में पुलिस ने एनकाउंटर में 1 लाख रुपए के इनामी बदमाश को एनकाउंटर में ढेर कर दिया। मारा गया डकैत शैतान उर्फ इफ्तिखार था। मुंबई के वेस्टर्न एक्सप्रेसवे पर पोर्शे और बीएमडब्ल्यू कारों के बीच हुई भीषण टक्कर। हाई स्पीड की वजह से हुआ हादसा। मुंबई से सटे डोंबिवली में सिक्योरिटी गार्ड ने बच्चों को कपड़े से बांधकर पीटा। सोसाइटी में बच्चों की गेंद आने पर बंधक बनाकर पीटा। लखनऊ के चिन्हट में जमीन विवाद को लेकर चली गोलियां, विवाद में कई लोग घायल। पुलिस ने 2 आरोपियों को हिरासत में लिया। झांसी में बिजली के खंभे से करंट लगने से 2 सगे भाइयों की दर्दनाक मौत। दोनों बच्चे खेलने के दौरान बिजली के खंभे से चिपक गए। उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में पति ने अवैध संबंधों के शक में पत्नी के प्रेमी की लाठी से हमला कर की हत्या। पुलिस जांच में जुटी। आज पटना में एलजेपी की होगी अहम बैठक। चुनाव प्रभारी अरुण भारती ने बुलाई बैठक। चिराग पासवान की बीजेपी से सीट शेयरिंग पर बातचीत जारी। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में करवा चौथ से पहले मेहंदी को लेकर बवाल। हिंदू संगठनों ने कहा महिलाएं अगर गैर मुस्लिम समुदाय के लड़कों से मेहंदी लगवाएंगी तो लट्ठे से होगा इलाज। कांग्रेस आज एनडीए सरकार के कामकाज पर चार्जशीट जारी करेगी। अशोक गहलोत, भूपेश बघेल और जयराम रमेश करेंगे चार्जशीट जारी। बिहार चुनाव को लेकर बीजेपी नेता शाहनवाज हुसैन बोले, बिहार में एनडीए पूरी तरह तैयार, महागठबंधन में है महाफूट। उत्तर प्रदेश के देवरिया मेडिकल कॉलेज में लापरवाही का मामला। स्ट्रेचर न मिलने पर पिता ने बीमार बच्चे को कंधे पर उठाया, पीछे ड्रिप लेकर चला एम्बुलेंस चालक। करवा चौथ और दिवाली को लेकर अयोध्या के संतों की अपील। कहा मुस्लिम युवकों से मेहंदी न लगवाएं, सनातन परंपरा का पालन करें। हरियाणा के आईपीएस अधिकारी पूरन कुमार सुसाइड केस में हरियाणा डीजीपी और रोहतक एसपी के खिलाफ शिकायत दर्ज। मृतक की पत्नी ने SC/ST एक्ट में शिकायत दर्ज कराई। पति के उत्पीड़न, जाति आधारित भेदभाव का आरोप। संत प्रेमानंद महाराज के स्वास्थ्य को लेकर मथुरा पुलिस ने जारी की एडवाइजरी। कहा प्रेमानंद महाराज पूरी तरह स्वस्थ, अफवाहें न फैलाएं। मध्य प्रदेश के दमोह में पेट्रोल पंप से 4000 लीटर डीजल चोरी। चोर मोटर पंप और ड्रम साथ लेकर आए थे। कांग्रेस ने बिहार की मतदाता सूची पर फिर उठाए सवाल। कहा मतदाता सूची में 30 लाख नाम कम। चुनाव आयोग ने आरोप को बताया बेबुनियाद। अखिलेश यादव से मुलाकात के बाद बोले आजम खान, ये निजी मुलाकात थी, हमारे रिश्ते आधी सदी पुराने, जिम्मेदार दोनों की है। रामपुर की सियासी हलचल के बीच सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया पर लिखा, गहरी होती हैं जड़ें और साया भी गहरा, बड़े दरख्तों की बात ही कुछ और होती है। बिहार के सीतामढ़ी में बाइक सवार 3 अपराधियों ने शख्स को गोली मारकर मौत के घाट उतारा। वारदात के बाद इलाके में दहशत, पुलिस तफ्तीश में जुटी। पटना में राबड़ी देवी के आवास के बाहर आरजेडी कार्यकर्ताओं ने किया प्रदर्शन। मसौड़ी विधायक रेखा देवी की कार्रवाई की मांग। मध्य प्रदेश के खंडवा में भीषण सड़क हादसा। रिक्शा और बाइक की जोरदार टक्कर, हादसे में 7 जख्मी, 4 की हालत गंभीर। आईपीएस वाई पूरण कुमार आत्महत्या मामले में कांग्रेस सांसद वरुण चौधरी की मांग, न्यायिक जांच कमेटी बने, सुसाइड नोट में नाम सार्वजनिक हो। उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद में पुलिस ने शातिर गाड़ी चोर को गिरफ्तार कर लिया। बदमाश से पिस्तौल, कारतूस और चोरी की गाड़ी बरामद की गई। चंडीगढ़ में एडीजीपी वाई। दिल्ली के कोटला मुबारकपुर में 25 साल की लड़की की चाकू से गोद कर हत्या। बाहर से बंद था युवती का कमरा, जांच में पुलिस जुटी। उत्तर प्रदेश के बागपत में बाइक पर आई लव मोहम्मद लिखने पर पुलिस ने काटा चालान। पुलिस ने सफाई में बताया गलत नंबर प्लेट पार्किंग में पर कार्रवाई हुई। बिहार के भागलपुर में आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने चुनावी प्रचार की शुरुआत की। इस दौरान उन्होंने सीएम नीतीश कुमार और बीजेपी पर हमला बोला। बिहार के सीवान में पुलिस और एसटीएफ की टीम ने एक गांव में छापेमारी कर हथियारों का जखीरा किया बरामद। इस दौरान एक महिला समेत 3 लोगों को गिरफ्तार किया गया। उत्तर प्रदेश के संभल में सरकारी जमीन पर अवैध निर्माण को प्रशासन ने बुलडोजर ने ध्वस्त कर दिया। कई बार नोटिस मिलने के बाद भी जमीन को खाली नहीं किया गया था। भोजपुरी स्टार केसारी लाल यादव की पत्नी चंदा देवी आरजेडी से लड़ेंगी चुनाव। छपरा सीट से टिकट मिलना लगभग तय। भोजपुरी स्टार पवन सिंह की पत्नी ने किया बड़ा खुलासा। पवन सिंह पर लगाया टॉर्चर करने का आरोप। कहा डाइवोर्स केस के दौरान 1 रुपया नहीं दिया। बिहार के वैशाली में एनआईए की रेड में एक वकील के घर से पिस्टल, कारतूस और 4 लाख रुपए कैश बरामद हुआ। एनआईए ने इस रेड को अंजाम दिया। बिहार के डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा का बयान। कहा एकजुट है एनडीए, मजबूती से उतरेंगे चुनावी मैदान में। छत्तीसगढ़ के भूजबाड़ में 16 नक्सलियों ने एक साथ पुलिस के सामने किया सरेंडर। इन नक्सलियों पर 48 लाख का इनाम था। बिहार के भागलपुर में जनसभा को संबोधित करने के बाद तेजस्वी का पोस्ट लिखा, बिहार बदलाव के लिए तैयार।
दुबई से दिल्ली आई एक विमान में मौजूद 148 यात्रियों का सामान लापता हुआ। यात्रियों ने एयरपोर्ट पर किया हंगामा। विमान कंपनी ने यात्रियों को सामान वापस देने का दिया भरोसा। पटना पुलिस ने राजकुमार राय हत्याकांड के शूटर समेत 4 आरोपियों को गिरफ्तार करने का दावा किया। पुलिस ने हत्याकांड में शामिल हथियार भी जब्त कर लिए। पश्चिम बंगाल से बीजेपी सांसद खगेन मुर्मू का बड़ा दावा, कहा हमलावर घुसपैठिए थे इसलिए नहीं हुई कार्रवाई। एलजेपी रामविलास पासवान की पार्टी के नेता अरुण भारती का बयान, कहा चुनाव नीति और रणनीति पर बैठक, चर्चा के बाद फैसला सार्वजनिक करेंगे। बिहार की भभुआ से आरजेडी विधायक भारत बिंद ने दिया इस्तीफा। बीजेपी पर टिकट आने वाले चुनाव में लड़ सकते हैं भारत बिंद। बिहार के नवादा में बस में सोने की चेन चुराते पकड़ी गई महिला, यात्रियों ने पकड़कर पुलिस को सौंपा। घटना का वीडियो भी वायरल। गृहमंत्री अमित शाह आज दिल्ली के जम्मू कश्मीर पर उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता करेंगे। बैठक में एलजी मनोज सिन्हा और कई अधिकारी रहेंगे मौजूद। एलजेपी रामविलास सांसद शांभवी चौधरी का बयान, कहा पार्टी बिहार चुनाव में 100% स्ट्राइक रेट से उतरेगी। कल्याण बनर्जी ने राज्यपाल सीवी आनंद बोस पर बोला हमला, कहा केंद्र सरकार के एजेंट है राज्यपाल। विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख मुकेश सहनी का बयान, कहा महागठबंधन पूरी तरह एकजुट, हमारी सरकार बनेगी और मुख्यमंत्री होंगे तेजस्वी यादव। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस बोले संवैधानिक और कानूनी विकल्प मौजूद, अदालत और सुप्रीम कोर्ट के फैसले दिशा दिखाते हैं। एनडीए की मजबूती पर बोले जेडीयू नेता खालिद अनवर, कहा एनडीए में सब ठीक है, हम मजबूती से चुनाव लड़ेंगे। कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत पर बोले कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह, कहा सही से काम होता तो कांग्रेस को तो टाला जा सकता था। पटना में तेजस्वी यादव के आवास के बाहर टिकट मांगने वालों की जुटी भारी भीड़, टिकट के लिए आवेदन लेकर पहुंचे थे लोग। पूर्व आईपीएस अधिकारी शिवदीप लांडे ने विधानसभा चुनाव लड़ने का किया ऐलान। सोशल मीडिया लाइव में कहा अररिया और जमालपुर से निर्दलीय उम्मीदवार बनूंगा। जम्मू कश्मीर के कठुआ में कुख्यात नशा तस्कर मुराद अली को पुलिस ने किया गिरफ्तार। एनकाउंटर के दौरान मुराद अली समेत 3 लोग जख्मी। बिहार सरकार के मंत्री संतोष सुमन का बयान, कहा एनडीए में कोई दरार नहीं, मांझी की बातें सहानुभूति से सुनी जाएंगी। बिहार के जमुई में प्रेमिका ने प्रेमी पर डाला गर्म तेल, दोनों के बीच पैसों को लेकर विवाद था। झुलसा युवक अस्पताल में भर्ती, इलाज जारी। कफ सिरप कांड पर राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री बोले राज्य में गलत दवा से नहीं हुई मौत, हमने दवा को सुरक्षा कारणों से होल्ड पर रखा। बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल बोले सीट शेयरिंग को लेकर एनडीए में बातचीत जारी, जल्द होगा उम्मीदवारों का ऐलान। उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर में बीजेपी विधायक धर्मराज निषाद का फूटा गुस्सा, राशन कार्ड गड़बड़ी पर जिला पूर्ति अधिकारी को लगाई फटकार। बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी बोले पीएम मोदी के नेतृत्व में एनडीए मजबूत और एकजुट है, सभी घटक दलों से सौहार्दपूर्ण बातचीत जारी। उत्तर प्रदेश के एटा में 6 बदमाशों ने युवक को सड़क पर घेर कर बेल्ट से पीटा। बदमाश ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाला, पुलिस जांच में जुटी। बिहार के सासाराम के चिनारी से कांग्रेस विधायक और मंत्री मुरारी गौतम ने दिया इस्तीफा। बीजेपी की टिकट पर चिनारी से लड़ सकते हैं चुनाव। उत्तर प्रदेश की सहारनपुर पुलिस ने मुठभेड़ के बाद गोकशी के आरोपी बदमाश को किया गिरफ्तार। मुठभेड़ के दौरान गोली लगने से आरोपी तस्कर हुआ घायल। उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर में पुलिस ने गैंगस्टर उपेंद्र पाल सिंह की संपत्ति कुर्की, 35 लाख रुपए की जमीन को जब्त किया गया। गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई। आज मुंबई में प्रधानमंत्री मोदी से मिलेंगे ब्रिटिश पीएम की स्टामर। दोनों देशों के बीच व्यापार, निवेश और तकनीक सहयोग बढ़ाने पर रहेगा जोर। करवा चौथ से पहले सोना 1,23,000 और चांदी 1,50,000 के पार। भारत में 24 कैरेट सोना पहली बार 1,23,000 रुपए प्रति 10 ग्राम। जापानी करेंसी येन डॉलर के मुकाबले फरवरी के बाद अपने सबसे कमजोर स्तर पर पहुंची। बॉलीवुड अभिनेता अरबाज खान और उनकी पत्नी शूरा खान ने अपनी बेटी का नाम रखा सिपारा खान। पोस्ट शेयर कर खुशखबरी दी, फैंस और सेलेब्स दे रहे हैं बधाइयां। बॉम्बे हाईकोर्ट ने शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा की विदेश यात्रा याचिका खारिज की। कोर्ट ने कहा पहले 60 करोड़ की धोखाधड़ी की रकम जमा करें। फिल्म जुन में बाबू छेत्री का रोल निभाने वाले प्रियंशु क्षत्रिय की हत्या, बुधवार सुबह शव मिला, पुलिस तफ्तीश में जुटी। क्रिकेटर युजवेंद्र चहल ने अपनी एक्स पत्नी धनश्री के धोखे के आरोपों पर थोड़ी चुप्पी, कहा मेरे नाम से चल रहा है उनका घर। मुंबई में यशराज स्टूडियो पहुंचे ब्रिटेन के पीएम ने रानी मुखर्जी से की मुलाकात। ब्रिटेन भारत फिल्म सहयोग के तहत 3 फिल्मों का ऐलान। समीर वानखेड़े की याचिका पर कोर्ट ने शाहरुख खान की कंपनी रेड चिलीज और नेटफ्लिक्स को जारी किया समन। द बैड्स ऑफ बॉलीवुड डॉक्यूमेंट्री पर रोक की मांग। मौत से पहले पंजाबी सिंगर राजवीर जवंदा का आखिरी सोशल मीडिया पोस्ट वायरल। बाइक से शिमला जाते वक्त राजवीर का एक्सीडेंट हुआ था। कांतारा फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर जलवा, वरुण जानवी की फिल्म पीछे छूटी। ईडी ने लग्जरी कार तस्करी केस में 17 जगहों पर छापेमारी की। सुपरस्टार ममूटी और उनके बेटे दुलकर समेत कई एक्टर्स के ठिकानों पर यह रेड डाली गई। टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ दूसरे टेस्ट से पहले बनाया खूब पसीना। शुभमन गिल और केएल राहुल प्रैक्टिस करते दिखे। वेस्ट इंडीज के गिरते प्रदर्शन पर बोले पूर्व कप्तान बरान लारा, कहा टीम की गिरावट की वजह पैसा और तकनीक की कमी। वेस्ट इंडीज के हेड कोच ने भी फंड की कमी और सिस्टम की खामियों को बताया गिरते प्रदर्शन की वजह सुधार की उम्मीद जताई। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में नंबर 1 गेंदबाज बने हुए हैं जसप्रीत बुमराह। मोहम्मद सिराज ने भी शानदार प्रदर्शन से 12वां स्थान हासिल किया। भारतीय पहलवान अमन शेरावत पर लगा 1 साल का बैन। वर्ल्ड चैंपियनशिप में वजन सीमा पार करने पर लगा बैन।
टीम इंडिया के विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन को क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना गया। दिल्ली हाईकोर्ट ने भारतीय क्रिकेट टीम का नाम बदलने की याचिका खारिज की। कोर्ट ने वकील को भी लगाई फटकार। बीसीसीआई चयनकर्ता आरपी सिंह बोले, राहुल द्रविड़ ने सालों पहले ही कह दिया था कि शुभमन गिल भविष्य में भारत के कप्तान बनेंगे। पूर्व क्रिकेटर मनोज तिवारी ने बीसीसीआई पर रोहित शर्मा के अपमान का लगाया आरोप। रोहित को दी संन्यास लेने की सलाह। टीम इंडिया के स्टार रोहित शर्मा का नया लुक सोशल मीडिया पर वायरल। रोहित ने पिछले कुछ महीनों में 10 किलो से ज्यादा का वजन घटाया। क्रिकेटर पृथ्वी शॉ एक बार फिर चर्चाओं में। मुंबई के घरेलू मैच के दौरान पृथ्वी शॉ एक खिलाड़ी के साथ भिड़ गए। महिला विश्व कप में आज भारत का मुकाबला दक्षिण अफ्रीका से। विशाखापट्टनम के डॉक्टर वाईएस राजशेखर रेड्डी स्टेडियम में दोपहर 3 बजे से मैच खेला जाएगा। जापान में एक बुजुर्ग महिला पर भालू ने किया हमला। गंभीर हालत में महिला को अस्पताल में कराया गया भर्ती। जैश ए मोहम्मद ने महिलाओं को संगठन से जोड़ने के लिए नया ब्रिगेड तैयार किया। धार्मिक नारों और कुरान से मुस्लिम महिलाओं को आकर्षित करने की कोशिश। इक्वाडोर के राष्ट्रपति डेनियल नोबोआ पर जानलेवा हमला। उनके काफिले को लोगों की भीड़ ने घेरा। अमेरिका में एक और भारतीय की हत्या का वीडियो वायरल। पिट्सबर्ग में गुजरात के रहने वाले एक मोटेल मैनेजर राकेश पटेल की गोली मारकर हत्या। रूस ने यूक्रेन पर हमला कर ऑयल डिपो को बनाया निशाना। स्थानीय गवर्नर से बोले हमला गंभीर, आग पर काबू पाने की कोशिश जारी।